आज हमने अमेज़न से परचेज़ किया है सैमसंग M17 5G फ़ोन। आज इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं और दिखाते हैं फर्स्ट लुक। वीडियो स्टार्ट होने से पहले आप लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब करके जाना। इनको डॉक्यूमेंटेशन C2C केबल मिलती है। एक्सेसरीज में बस एडेप्टर कोई नहीं मिलता है। 50 मेगापिक्सल के मेन कैमरा है। OIS कैमरा, 5 मेगापिक्सल कैमरा और 2 मेगापिक्सल कैमरा आते हैं इस फ़ोन में। कुछ आपको कैमरा सैंपल दिखाते हैं। फ़ोन का रियल लुक चेक कराते हैं।